आज घर में सिर्फ मैं था। मम्मी पापा बाहर गए थे और पूरा घर अजीब तरीके से शांत था। इतनी शांति कि अपनी सांस भी सुनाई दे रही थी। तभी ऊपर वाले कमरे से जाहप जैसे कोई लकड़ी पर हल्का सा चला हो। मैंने सोचा बिल्ली होगी, लेकिन हमारे घर में बिल्ली नहीं है। फिर दोबारा आवाज आई, इस बार मेरे कमरे के बाहर। मैंने दरवाजा खोला। बाहर कोई नहीं था, लेकिन फर्श पर गीले पांव के निशान थे और वो निशान मेरे कमरे के अंदर आ रहे थे।